देसी चना के सतुआ तो पी लिए। अब सतुआ के बाद देखिए कितना सुघर आम है, गोल गोल, कितना बढ़िया, लोग कहते हैं लेंगड़ा। अब इसको भी 2 ठो खा लेते हैं। वाह, बहुत मीठा बा भैया, बहुत मीठा। नाम कैसे एक रखा है लेंगड़ा, ये हमरा समझ में नहीं आवत। सतुआ और आम, गर्मी के दिन के भोजन बहुत बढ़िया लागी।